तो लो जनाब प्योर माशाल्लाह खट्टी मक्खी चीनी तोता फेस माशाल्लाह पठ आ गई ने ते गब्बन पाठे बिरा ते कन्ना ते लापर भी चेक कर सकते हैं, फेस ब्यूटी भी माशाल्लाह चेक कर सकते हैं। और वाइट अख दे विच ते मुंह जनाब ताज़ा दो दांदी ने और मोटी थड़ियां दे विच ने ते रेट भी इंशाल्लाह बिल्कुल जायज़ और मकूल हो सी। तो लो बिरा चड्डा भी माशाल्लाह बढ़ा रही है, चेक कर सकते हैं। तो माशाल्लाह पठ दे कन्ना ते लापर वेखो माशाल्लाह चंगे लंबे कन और लंबी वेल ते पैर बिरा बन नहीं, क्योंकि तुहानूं वीडियो बना के चेक करवानी होंदी है। डिमांड की गल की जाए जनाब 35-40 हज़ार कर लिए, लेकिन फायदा नहीं बिरा। ये जनाब डिमांड कर रहे हैं सिर्फ जनाब 27,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं। तो ये भी नहीं कि फिक्स हो गया बाटर एडे नहीं बिरा, फिर भी प्यार मुहब्बत कर लिसा है। तो पट हर पॉइंट माशाल्लाह जबरदस्त ने 34 इंच की ऊंचाई है बिरा। और जनाब माशाल्लाह वजन जी कम अज कम जनाब जिंदा 45 kg माशाल्लाह वजन जी पई है। तो लो बिरा उस तो बाद टोर फिर के भी खा रहे हैं, कोई लंगड़ी लूली नहीं, तो सेहतमंद और माशाल्लाह एक्टिव चीज ने। तो जिस बिरा चाहिए जनाब स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, इस राब्ता